नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सब। आज की कहानी है सांप और चिड़िया की। तो चलिए शुरू करते हैं, लेट्स गो। एक पेड़ पर एक चिड़िया अपने बच्चों के साथ रहती थी। चिड़िया उस बच्चे बहुत खुश थे। एक दिन चिड़िया अपने बच्चों के लिए खाना लाने की तलाश में गई हुई थी और वापस आकर देखा तो उसके घोंसले के पास एक जहरीला सांप था जो उसके बच्चों को खाने की कोशिश कर रहा था। चिड़िया ने भरसक प्रयास किया उसको रोकने के लिए, लेकिन वह हार चुकी थी। सांप से लड़ते लड़ते उसने हिम्मत नहीं छोड़ी। यह सब आकाश में उड़ता हुआ एक चील देख रहा था। जब चिड़िया खून से लथपथ होकर गिर गई और सांप चिड़िया के बच्चे को खाने के लिए आगे बढ़ा ही था, तभी चील ने अपने मजबूत पंजों से सांप को पकड़कर नदी में गिरा दिया और चिड़िया के बच्चे मरने से बच गए। हमें इस कहानी से ये सीख मिलती है कि हमें अंत तक प्रयास करना चाहिए और हार नहीं मानना चाहिए।